दिल्ली और उत्तर प्रदेश के बॉर्डर पर यमुना नदी में हो रहे अवैध रेत खनन को लेकर भाजपा नेता रेखा गुप्ता ने यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को एक पत्र लिखा है। पत्र में उन्होंने मांग की है कि यमुना के बाढ़ क्षेत्र में हो रहे इस अवैध खनन पर तुरंत प्रभाव से रोक लगाई जाए। रेखा गुप्ता ने चिंता जताई कि ये गतिविधि न केवल पर्यावरण को नुकसान पहुंचा रही है बल्कि नदी के प्राकृतिक बहाव और पारिस्थितिकी संतुलन को भी बिगाड़ रही है। उन्होंने कहा कि अवैध खनन से जल स्तर पर भी विपरीत असर पड़ता है और क्षेत्र में बाढ़ का खतरा बढ़ सकता है। इसके अलावा स्थानीय लोगों की सुरक्षा और खेती पर भी इसका सीधा प्रभाव पड़ता है। रेखा गुप्ता ने अधिकारियों से अनुरोध किया कि इस मामले में कड़ी निगरानी रखी जाए और दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। ये मुद्दा अब केवल एक स्थानीय समस्या नहीं बल्कि एक बड़े पर्यावरणीय संकट का संकेत है जिसे समय रहते रोकना जरूरी है।